तो आज फिर मैं आ गया हूँ, देख सकते हैं मेरे पीछे मिथिला मीट हाउस के पास। ठीक है, पिछली बार जब हम यहाँ से खाए गए थे तो इसका टेस्ट इतना पसंद आया कि हम दोबारा आ गए हैं और फिर आपको दिखाते हैं। ठीक है, तो देखिए ये है मिथिला मीट हाउस एंड फास्ट फूड। अभी फास्ट फूड अवेलेबल नहीं है क्योंकि इसका कारीगर नहीं है, इसलिए। और ये आपको लोकेशन में बताऊँ तो ये बिसौल तरफ से रोड आ रही है और आगे हरलाखी है और पेट्रोल पंप के लिए जो रास्ता कटता है वहीं पे है ये। इसका लोकेशन मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ आपको। अभी हम अंदर आपको दिखाते हैं। ये हैं हमारे चंदन जी। क्या ऑर्डर हुआ है चंदन जी? चंदन जी मटन चावल अहाँ सबके देखबै छी, प्लेट हमरा सबके देखिए लग रहा है। देखिए यहाँ से ये छै मटन और एहिमे से शायद चिकन अंदर में पूरा भरल है। ज़्यादा स्पेस नहीं है, तो हमसे बाहर बैठ लिए और इन्हीं यहाँ के भी चावल बन रहा है। क्यों कोई दिन खाए गली तो दोबारा हम सब फिर टेस्ट हमारा बहुत अच्छा लगल रहा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका स्वागत है हमारे दुकान में मिथिला मीट हाउस में। जी जी। इन्हीं के आदमी के बारे में की कह चाहे छी जो हम गाँव जयनगर जाए लोकल आदमी तो हम गाँव अबे तो ये कत रूट लाइन लोकेशन बता दिए। लोकेशन यहाँ पर हरलाखी पेट्रोल पंप के नज़दीक में है। बिसौल से जो आवे रास्ता है यहाँ हरलाखी आवे के बिसौल से, मतलब जयनगर से जब हरलाखी आवे के रूट जो है जी जी, वहाँ बिसौल के बाद गैस एजेंसी पड़ी है। गैस एजेंसी के ठीक 10 कदम आगे मिथिला मीट हाउस है। अच्छा, प्राइस केना रखने से एक बार प्राइस का यहाँ जिक्र कर दियो। प्राइस के 2 पीस मटन और चावल 100 रुपया। हाँ, 3 पीस मटन चावल 140 रुपया। ठीक। और मुर्गा 2 किस्म के रेट है। 2 पीस चिकन और चावल 60 रुपया। 2 पीस अंडा चावल 50 रुपया। तो रेट सब पता चल गया। बाकी हमरा सबके देखै छी ओनी प्लेट लग रहा तो मुँह में पानी आबि गेल। देखिए बड़ी देर से बैठल छथि के महाराज के भूख लागल है। तो ठीक है, लगाओ वहाँ खाना, तक बाद आगे बात करै छी। हम देख सकै छी हमरा सबके प्लेट लाइक का रेडी भऽ गेल। ठीक है, मटन चावल देख सकै छी। बाकी सलाद में सिर्फ प्याज है अभी, बाकी और चीज़ वो दिन खीरो रहा, आई खीरा है कि नहीं है। हमरा सबके मटन लाग गए। हम सब मटन आप शुरू करै छी। आ बाकी चंदन ऑफिशियल या कुंदन ऑफिशियल जी हमारे चिकन चावल खाता, उनका सब लगे चिकनो लग रहा है। तो हम एक्चुअली शुरुआत करै छी। ठीक है, अहाँ सब वीडियो बनल रहा।